मैंने हल्दीराम के नमकीन अदर स्नैक्स तो बहुत खाए थे, बट आई वाज़ नॉट अवेयर कि इनके रेस्टोरेंट जैसे आउटलेट्स भी हैं। सो जैसे ही पता चला आई विजिटेड हल्दीराम एंड द एम्बियंस वाज़ वेरी सूथिंग। भूख बहुत लगी थी, तो मैंने और मेरी फ्रेंड ने कॉर्न स्पिनच ग्रिल्ड चीज़ कॉम्बो लिया, जिसमें फ्राइज़, 2 सेव पूरी, कॉर्न स्पिनच सैंडविच और 1 गुलाब जामुन था। सेव पूरी स्ट्रीट साइड जैसे टेस्टी तो नहीं था, बट इट वाज़ गुड एंड सैंडविच वाज़ ऑल्सो अमेजिंग। देन थोड़ी देर बाद आई ऑर्डर्ड पानी पूरी। पानी पूरी की स्टफिंग देखकर मेरा मन पहले ही ना बोल दिया था, बट अनएक्सपेक्टेडली इट वाज़ वेरी अमेजिंग एंड टेस्टी। एंड गाइस, इसके अलावा हमने और कुछ ऑर्डर नहीं किया। और दिस इज़ माय फर्स्ट मिनी फूड व्लॉग। प्लीज़ कमेंट इफ़ यू लाइक इट।